તો આજનો આપણો જે વિષય છે કાન ફિલ્મ ફેસ્ટિવલ તો હું પૂછવા એવું માંગીશ કે આનો ઇતિહાસ શું છે જો હું ભારતનું પ્રતિનિધિત્વની વાત કરું આવા મોટા ફિલ્મ ફેસ્ટિવલમાં તો તે ક્યારે શરૂઆત થઈ તેની સરસ પ્રશ્ન કર્યો છે પહેલો તમે કાન ફિલ્મ ફેસ્ટિવલની શરૂઆત સાથે આપણું ભારતીય ફિલ્મોનું ખૂબ જ યાદગાર સંભાણું સચવાયેલું છે આપણા બહુ એક દિગ્ગજ ફિલ્મ મેકર થઈ ગયા ચેતન આનંદ જ્યારે ઓગણીસો ને છેતાલીસ માં પ્રથમ કાન ફિલ્મ ફેસ્ટિવલ યોજાયો પહેલી વાર જ યોજાયો હતો આજે સિત્યોતેરમી વાર યોજાઈ રહ્યો છે આ વર્ષે સિત્યો આવૃત્તિ પહેલી વાર યોજાયો ત્યારે એ ચેતન આનંદની એક ફિલ્મ હતી નીચાનગર એને કાન નો સર્વોચ્ચ એવોર્ડ મળ્યો હતો જેને પામ ડી ઓર કહે કે એ એવોર્ડ મળ્યો તો અને ત્યાર પછી આમ તો આજ સુધી પર્ટીક્યુલર એ એવોર્ડ કોઈ પણ ભારતીય ફિલ્મને મળ્યો નથી પણ એ પહેલી જ આવૃત્તિમાં પહેલાં જ વર્ષે કાન ફિલ્મ ફેસ્ટિવલમાં એક ભારતીય દિગ્દર્શકે ભારતીય ફિલ્મે એવી છાપ છોડેલી ત્યાંના લોકો ઉપર કે એમને સર્વોચ્ચ એવોર્ડ આપવો પડ્યો હતો એટલે આટલું ખૂબ સરસ આપણો ઇતિહાસ એની સાથે જોડાયેલો છે ભારતીય ફિલ્મોનો ભારતીય દિગ્દર્શક જી श्यामा मैं आपसे पूछना चाहूंगी आपने जिस तरह से ये बारह दिन चलने वाला जो ये कान फिल्म फेस्टिवल है उसको कवर किया है अगर इसकी समराइज की मैं बात करती हूँ इस फिल्म फेस्टिवल को किस तरह से देख रही है आप ये फिल्म फेस्टिवल को देखिए सबसे पहले तो अगर हम बात कर लें तो ये आ, फिल्म महोत्सव किसी एक उत्सव से कम नहीं है जितने भी फिल्मकार हैं सिर्फ यूरोप के नहीं सिर्फ भारत के नहीं बल्कि ये पूरे विश्व के जो फिल्मकार हैं वो यहाँ पर आते हैं एक संगम होता है पहले हम जानते हैं कि जो सर्वश्रेष्ठ मूवीज होती हैं, उन्हें चुना जाता है कंपटीशन सेक्शन के लिए तो इस बार हमने देखा कि 22 फिल्मों को सिलेक्ट किया गया था कंपटीशन सेक्शन में जिसमें हमारे भारत की भी पायर कपाड़िया की मूवी ऑल वे इमेजिन एज लाइफ उसे चुना गया और ये एक जो फीट है हमारे पास में तीस वर्षों के बाद आई यानी कि हमारे पास में तीस वर्षों तक अच्छी मूवीज तो बनते रहे लेकिन कानपल फेस्टिवल के इन कॉम्पिटिशन सेक्शन में जाने लायक अभी तक मूवी नहीं थी ये रिकॉर्ड ब्रेक किया है पायल कपाड़ा की मूवी ने साथ ही अगर हम बात करें तो ये जो 12 दिनों तक चलने वाला जो कार्यक्रम था हर रोज हमने देखा कि नई नई मूवीज के प्रेमियर्स हुए स्क्रीनिंग्स हुई रेड कार्पेट हुए रेड कार्पेट से हम सभी जानते हैं कि जो पूरे विश्व भर के हस्तियां होते हैं नामचीन हस्तियां होते हैं वो अपने सर्वश्रेष्ठ पोशाक में बहुत आकर्षक पोशाक में वहां रेड कार्पेट पे नजर आते हैं तो भारत से भी एक बार इस बार हमने कई ज्यादा पार्टिसिपेशन देखा ना सिर्फ हमेशा जो ऐश्वर्या राय जो रहती हैं रेड कार्पेट पे उनके अलावा भी हमने इस बार देखा कि ऐश्वर्या राय थी क्या राणी थी अदिति राव हैदरी थी इसके अलावा कई सारे जो इन्फ्लुएंसर्स थे भारत के जो क्रिएटर्स हम कहते हैं न्यू जनरेशन के वो भी वहां पर रेड कार्पेट वॉक उन्होंने किया है तो भारत की जो एक तरीके से यहाँ पर बढ़ती हुई पार्टिसिपेशन है वो देखने के लिए मिल रहा है मैं बात कर रही थी आपसे इनकॉम्पिटिशन सेक्शन की तो जो इनकॉम्पिटिशन सेक्शन है इसे सर्वश्रेष्ठ कैटेगरी मानी जाती है यानी कि इस मूवी इस जो सिलेक्शन है उसमें जो मूवी रहती है पहले ही वो सब सबसे अच्छी मूवीज मानी जाती हैं और उनमें भी उन बाईस में से भी जो सर्वश्रेष्ठ आती है तो उसके लिए काफी ज्यादा एक तरीके से अक्लेम्ड माना जाता है तो ये मूवी थी अनोरा शॉन ब्रेकर की अनोरा थी जिसने पाम डोर को जीता है और जैसा जो आपके स्टूडियो में गेस्ट हैं शैलेश जी वो भी बता रहे थे कि नीचा नगर को ये मिला था और तब की बात है जब ये डॉट जो था ग्रॉक्री के नाम से जाना जाता था इस बार ये ग्रॉक्री ऑल वी इमेजिन एज लाइट को मिला है तो हम समझ सकते हैं कि जो ग्रॉ जो सबसे सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार है उसकी जो तुरंत नीचे आता है वो मिला है ऑल वी इमेजिन एज लाइट को तो ये भारत की अः एक तरीके से भागीदारी को दर्शाता है और साथ ही रेखांकित करता है कि फिल्म मेकर्स भारत में जो युवा फिल्म मेकर्स हैं कितनी पोटेंशियल है इसके अलावा भी अगर हम बात कर लें तो कई अन्य जगहों पर मास्टर क्लासेस चलते थे जिसमें से जो भारत के पद्मश्री है, सिनेमेटोग्राफर संतोष सिवान उन्होंने भी एक मास्टर क्लास लिया और एक पिया ओंजनू अवार्ड करके एक ट्रिब्यूट होता है जी. जो विश्व भर के जो सर्वश्रेष्ठ सिनेमेटोग्राफर्स होते हैं उन्हीं को मिलता है तो पहले भारतीय है संतोष सिवान जिन्हें ये सम्मान मिला और उनके लिए एक मास्टर क्लास भी उन्होंने डिलीवर किया कि किस तरीके से भारत की जो हेरिटेज है भारत की फिल्में हैं वो पूरे विश्व के सामने आना बहुत जरूरी है और वो एक लगातार निरंतर प्रोसेस है जी बिल्कुल श्यामा आ... શૈલેન્દ્રભાઈ જે રીતે અમારા સંવાદદાતાએ વાત કરી રીતે કે ચોવીસ ફિલ્મો નોમિનેટ કરવામાં આવી હતી એમાં ત્રીસ વર્ષ પછી ભારતીય ફિલ્મની એન્ટ્રી થઈ ત્યાં જેનું નામ છે જે જેમણે જે ફીચર ફિલ્મ તરીકે ડેબ્યુ તરીકે જે નિર્દેશક આયા પાયલ કાપડિયા તો આ કાન ફેસ્ટિવલ બે હજાર ચોવીસમાં ઇતિહાસ રચનારી પાયલ કાપડિયા કોણ છે પાયલ કાપડિયાની વાત કરીએ તો પાયલ કાપડિયા આપણું જે પુણેમાં જે એફ નામની સંસ્થા છે ફિલ્મ એન્ડ ટેલિવિઝન ઇન્સ્ટિટ્યુટ ઓફ ઇન્ડિયા પુણેમાં પુનામાં આવેલી છે એના સ્ટુડન્ટ રહી ચૂક્યા છે અને આ સ્ટુડન્ટ તરીકે બે હજાર સત્તરમાં પણ એમણે એક શોર્ટ ફિલ્મ બનાવી હતી અને એ પણ કાન ફેસ્ટિવલમાં શોર્ટ ફિલ્મની કેટેગરીમાં પ્રદર્શિત થઈ હતી એવી જ રીતે બે હજાર એકવીસમાં એમણે બનાવેલી પાયલ કાપડિયા બનાવેલી એક ડોક્યુમેન્ટરી પણ કાન ફેસ્ટિવલમાં પ્રદર્શિત થઈ હતી અને આ વર્ષ તો બહુ જ મહત્ત્વનું રહ્યું છે કારણ કે જેમ બતાવ્યું એમ ગ્રાન્ડ સ્પિક્સ એવોર્ડ છે કે જે બીજા નંબરનો સૌથી સર્વશ્રેષ્ઠ પુરસ્કાર કહેવાય છે કાન ફિલ્મ ફેસ્ટિવલનો એ પુરસ્કાર એક મહિલા દિગ્દર્શક પાયલ કાપડિયાને મળ્યો છે જે આપણી એફટીઆઈ પુનાના સ્ટુડન્ટ રહી ચૂક્યા છે અને એ સમગ્ર દેશ માટે સમગ્ર ફિલ્મ ઇન્ડસ્ટ્રી માટે આ ગૌરવરૂપ ઘટના છે જી બિલકુલ તો એવી રીતે જ જે બેસ્ટ એક્ટ્રેસનું પણ ત્યાં જે નોમિનેટ કરવામાં આવ્યું જેમનું નામ છે એ એક્ટ્રેસનું નામ છે અનસુયા સેન ગુપ્તા તો એમની વાત કરું તો એ કઈ રીતનું છે અનસુયા ગુપ્તાની એક જે ફિલ્મ છે એમાં એ ફિલ્મ ત્યાંનું જે પ્રીમિયર સેક્શન કહેવાય છે એમાં પ્રદર્શિત કરવામાં આવી હતી અને એ ફિલ્મને એમાં એમના રોલ કરવા બદલ એમને બેસ્ટ એક્ટરનો એવોર્ડ મળ્યો છે અને એ બેસ્ટ એક્ટ્રેસનો એવોર્ડ જીતનાર પણ અંસુયા સેનગુપ્તા પ્રથમ મહિલા છે આજ પહેલાં કોઈ પણ ભારતીય એક્ટ્રેસને એ સન્માન મળ્યું નથી એટલે પણ એના દિગ્દર્શક બલ્ગેરિયન છે ફિલ્મ હિન્દી ભાષામાં જ બની છે એમાં ના નથી પણ એના દિગ્દર્શક બલ્ગેરિયન છે અને અંસુયા સેનગુપ્તાએ એ રીતે પણ ઇતિહાસ રચ્યો છે जी बिल्कुल श्यामा मैं आपसे पूछना चाहूंगी कि जिस तरह से ये सितो तेरवा जो कान फिल्म फेस्टिवल है इसमें भारत की भूमिका को ये फिल्म फेस्टिवल में आप किस तरह से देख रही है बहुत बड़े तरीके से भागीदारी हुई है भारत की और हुँ. हम इसलिए ये आपको, ये आपको बता रहे हैं बड़ी हुई भागीदारी है क्योंकि शैलद्र जी भी बता रहे थे कि पायल कपाड़िया की पहले भी शॉर्ट फिल्म डॉक्यूमेंट्रीज जा चुकी है कान फिल्म महोत्सव में लेकिन जो बज एक क्रिएट हुआ है वो इस बार हुआ है क्योंकि कई सारे कैटेगरीज में कई सारे विभिन्न कैटेगरीज में भारत की मूवीज गई हुई है जिसकी सबसे पहली बात तो हम ऑल वी इमेजिन कर ही चुके हैं जो मेन कैटेगरी में है इसके अलावा एक लास्टने करके कैटेगरी होती है जिसमें अक्रॉस द वर्ल्ड जो फिल्म स्कूल्स होते हैं जैसे एफ हमारे यहाँ पर है वैसे जो स्कूल्स होते हैं उनकी फिल्में जाती हैं यानी कि ये मोस्टली फाइनल ईयर के या फर्स्ट ईयर के बच्चे होते हैं जो स्कूल के फिल्म uh, स्कूल के शॉर्ट फिल्म बनाते हैं उसमें भी और टू नो ये कनाडा लैंग्वेज uh, में मूवी बनी है वो उन्होंने सबमिट किया था जिसे सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार मिला है बेस्ट मूवी इन लास्ट कैटेगरी मिला है तो ये भी बहुत बड़ी अचीवमेंट है भारत के लिए इसके अलावा द शेमलेस मूवी जिसमें अनुसुईया सेन गुप्ता को बेस्ट uh, एक्ट्रेस का अवार्ड मिला है तो ये बहुत बड़ी यहाँ पर अचीवमेंट है क्योंकि पहली एक्ट्रेस है भारत की जिन्हें ये अवार्ड मिला है जी। हाँ, तो ये एक रिगार्ड करके कैटेगरी होती है जिसमें ये मूवी थी द संतोष संध्यासूरी की बनाई हुई मूवी है संतोष ये भी असर्टन रिगार्ड जो कैटेगरी है उसमें दिखाई गई थी तो कुल मिला के कई सारे मूवीज थे जो विभिन्न कैटेगरीज में दिखाए गए और उसमें से अवार्ड्स भी कई सारे मूवीज ने लाए हुए हैं तो एफ के जो ये स्टूडेंट जो मेकर्स हैं चिदानंद नायक और इसके अलावा और भी कई सारे जो लोग हैं जिन्होंने फिल्म को बनाने में सहभोग सहभाग किया है उनसे बातचीत की हमने तो उन्होंने ये बताया कि एक तो ये इतना बड़ा मंच है उसमें कई सारी बातें होती है उनके लिए सीखने के लिए कि वो किस तरीके से और बेहतर कर सके हैं तो ये तो बात हो गई जहाँ पे स्क्रीनिंग की बात कर रहे हैं हम इसके अलावा हम कई सारे ऐसे भी को कोलेबोरेशन देख रहे हैं जो भारत पवेलियन में हो रहे थे भारत पवेलियन एक कैसा जगह है जहां पर भारतीय फिल्म मेकर और साथ ही विश्व के जो अन्य फिल्म मेकर भारत के साथ में आपके साथ में काम करना चाहते हैं वो मीटिंग्स कर सकते हैं बी टू बी मीटिंग्स या अन्य मीटिंग्स कर सकते हैं और इस पर एक बहुत अच्छी बात यहाँ पर हमने ये देखी कि स्पीड डेटिंग की एक कॉन्सेप्ट होती है जो आप और मैं जानते होंगे कि एक मेल और एक फीमेल स्पीड डेटिंग करते हैं लेकिन यहाँ पर कंट्रीज टू कंट्री स्पीड डेटिंग कर रहे थे यानी कि आठ मिनट का समय दिया गया था इन लोग को कि ये न्यूजीलैंड स्पेन यूके ये भारत के फिल्म मेकर्स के साथ आए बातचीत करें और फिर उसके बाद में उन्हें जो डील आगे करना है या बात आगे करना है वो कर सकते हैं तो इसमें भी कई सारे देशों ने भारत के साथ आके बातचीत की तो आप समझ सकते हैं कि भारत कितना ज्यादा अब फिल्म मेकिंग में मोस्ट मैक्सिमम नंबर्स की मूवीज हम बनाते हैं हम इसलिए फेमस हैं लेकिन अब जो कंटेंट जो है हमारे पास में कंटेंट वाइज या क्वालिटी वाइज उसमें भी हमारे साथ में काफी सुधार आई हुई है और इसके अलावा कि भारत अपने देश में लोगों को बुलाए और फिल्मिंग डेस्टिनेशन के तौर पर अपने आप को एस्टेब्लिश करे इसमें भी कई सा, कई सारी चर्चा हो रही कई सारी बातें हो रही हैं तो आप पूरी ओवरऑल समझ सकते हैं कि ना सिर्फ फिल्म दिखाना बल्कि फिल्म बनने में फिल्म के बनने में के पहले पोस्ट प्रोडक्शन प्री प्रोडक्शन जितनी भी सारी बातें हैं उसमें भारत बढ़ चढ़ के हिस्सा ले रहा है और इस बार भी कैंप फिल्म महोत्सव में भी जो जितने भी यूरोपियन फिल्म मेकर्स हैं या पेरिस फिल्म रीजन की भी बात कर लिया जो ये बोर्ड होता है वहां पर हुँ. उसने भी माना है कि आ, जो भारतीय फिल्म फेस्टिवल है अंतरराष्ट्रीय फिल्म फेस्टिवल जो इसी हम जानते हैं जो हर साल गोवा में होता है उसमें भी जो विदेश के फिल्में पर आ, टेक्निकल कारणों से और जाने की क्या कि हमारी भी पिक्चर उसमें लग सकती जी बिल्कुल अ તો જે રીતે મેં શ્યામાને જે સવાલ પૂછ્યો એ જ હું આપને પૂછી રહી છું કે આપ ભારતની રીતે જોઈ રહ્યા છો આ ફિલ્મ ફિલ્મ ફેસ્ટિવલમાં આ આ વર્ષે જે સિત્યોતેરમાં કાન ફિલ્મ ફેસ્ટિવલમાં જે રીતે લગભગ એટલે સાતેક ભારતીય સાત આઠ ભારતીય કલાકારોને સન્માન મળ્યું છે અને એ રીતે જોવા જઈએ તો એક સાથે સાતેક કલાકારો જુદી જુદી રીતે અલગ અલગ સેક્શનમાં હાઇલાઇટ થયા હોય એવું આ પહેલીવાર બન્યું છે એનાથી સ્પષ્ટ એવું થાય છે કે જે વિશ્વ સિનેમા છે એમાં ભારતનું પ્રદાન કે ભારતનું પ્રતિનિધિત્વ સો ટકા વધી રહ્યું છે બિલકુલ હવે જ્યારે આવી રીતે કાન ફિલ્મ ફેસ્ટિવલમાં આવી રીતે જે ફિલ્મ મેકર્સ છે પોતાની ફિલ્મોને મૂકે છે નોમિનેટ થાય છે એમને એવોર્ડ્સ બી મળે છે તો જ્યારે એ જ ફિલ્મની હું એને ભારતમાં વાત કરું તો એ ફિલ્મને કેવી રીતે ભારતમાં બૂસ્ટ મળે છે જો અહીંયા આપણી જે ભારતીય ફિલ્મ ઇન્ડસ્ટ્રી છે ને એમાં તો બહુ સ્પષ્ટ વાત એવી છે કે આ જે એમાં બે સ્પષ્ટ ભાગ પડેલા છે કે કમર્શિયલ ફિલ્મ ઇન્ડસ્ટ્રી અને આર્ટ ફિલ્મ ફિલ્મો એટલે આપણું જે દર્શકોની પણ માનસિકતા એવી છે કે એવોર્ડ વિનિંગ ફિલ્મો છે આ તો એ એવોર્ડ વિનિંગ ફિલ્મોને માસ ઓડિયન્સ નથી મળતું ક્લાસ ઓડિયન્સ ચોક્કસ મળી રહે છે બિલકુલ એવી ફિલ્મો જ્યારે જ્યારે રિલીઝ થાય તો એક ચોક્કસ ઓડિયન્સ છે ક્લાસ ઓડિયન્સ એ લોકો એ ફિલ્મો જોવા જતા જ હોય છે અને એનું કારણ એવું એ લોકોનો જે વિષય હોય છે થોડા જુદા પ્રકારના વિષય હોય છે એના કારણે કદાચ લોકોના મનમાં આવું હોય શકે દાખલા તરીકે આપણે આજે જે પાયલ કાપડિયાની ફિલ્મ છે એઝ વી ઇમેજિન એઝ લાઈટ લાઈટ એની વાત કરીએ તો એમાં બે નર્સની વાત છે બરાબર છે એ બે નર્સ રહેતી હોય છે એક સાથે અને એમાં એક નર્સ એના પતિથી ડિટેચ હોય છે અને લગભગ એકાદ વર્ષના સમયગાળા પછી એના પતિનું એક ગિફ્ટ એને મળે છે અને એના કારણે એમના જીવનમાં એક તોફાન આવે છે અને એની ફિલ્મમાં વાત છે તો આ પ્રકારની જે સ્ટોરી હોય જે સીધે સીધી આપણી જે કમર્શિયલ ફિલ્મો જોવાયેલા જે ઓડિયન્સ છે આપણું એક હીરો હોય અને એક વિલન હોય અને હીરો ને વિલન વચ્ચે સામ સામે ફાઇટ થાય એન્ટરટેનમેન્ટ વેલ્યુ કદાચ આમાં લોકોને ઓછી લાગે એના કારણે આવી ફિલ્મોથી માસ ઓડિયન્સ થોડું દૂર રહેતું હોય છે પણ આ પ્રકારની ફિલ્મોને એપ્રિશિએટ કરનારા એક ચોક્કસ વર્ગ આપણે અહીંયા છે જ ભારતમાં અને જેના કારણે अभी फिल्मों को ये लोगों द्वारा जोवा जाता है ना वखाणता है जी बिल्कुल श्यामा यही सवाल मेरा आपसे ही है कि जिस तरह से फिल्म मेकर्स अपनी क्रिएटिविटी को इतने बड़े फेस्टिवल पे वैश्विक मंच पर जब रखते हैं तो इससे अगर मैं भारतीय इकोनॉमी को बात करूं तो इसको मतलब कुछ असर हो सकती है देखिए आने वाले समय में जरूर हो सकता है और इस बार अगर हम बात करें कि भागीदारी बड़ी हुई है तो आ, लोग देख रहे हैं पूरा विश्व जान रहा है एक नोट ले रहा है कि भारत में फिल्म मेकर्स जो हैं वो बहुत अच्छे एक क्वालिटी दे रहे हैं कंटेंट वाइज भी बहुत ज्यादा इंप्रूव कर रहे हैं ऐसे समय में अगर हम बात करें जो इकोनॉमी की बात करें तो कई सारे जो क्रिएटर्स होते हैं दूसरे कंट्री के फिल्म मेकर्स होते हैं प्रोड्यूसर्स होते हैं वो चाहते हैं कि भारत के साथ आके वो फिल्म बनाए तो पायर कपाड़े की भी आप मूवी देख लीजिए या जो शेमलेस की बात कर रहे थे हम उसमें भी कई सारे कंट्रीज आके साथ में उन्होंने काम किया है बल्गेरियन डायरेक्टर है उसके उसमें भी फ्रांस की भी कोई भागीदारी रही है यूके की भागीदारी रही है तो ये आप समझ सकते हैं कि कई सारे कंट्रीज साथ में आके एक फिल्म बना रहे हैं इससे इकोनॉमी को तो बूस्ट मिल ही रहा है इकोनॉमी रोल हो ही रही है साथ ही आपकी जो क्रिएटिविटी है या आपके जो देश की कहानी है देश की सेटिंग है वो भी लोगों के सामने आ रहा है एक बार अगर ये सामने आता है कि आपके देश में क्या ऑफर कर सकता है आपका देश फिल्म मेकिंग में इजी है कि नहीं है तो उसे ये एक समझा जा सकता है कि और भी अन्य विदेशी फिल्म मेकर जो है वो भारत में आके फिल्म बनाना चाहेंगे और जब ये होता है तो क्योंकि हम भारत सरकार ने काफी से इंसेंटिव रखे हुए हैं काफी सारे स्कीम्स रखे हुए हैं सब्सिडीज रखे हुए हैं तो जब विदेशी आकर यहाँ पर मूवीज बनाते हैं तो हमारी इकोनॉमी को भी बूस्ट मिलता है एम्प्लॉयमेंट जनरेशन भी होता है और साथ ही जब ये यहाँ पर मूवीज लगती है थिएटर्स में तो आप समझ सकते हैं कि, कि कितना फायदा होता है एक रोलिंग इकोनॉमी बन जाती है और सभी को जो भी फिल्म से जुड़े हुए हैं इनडिरेक्टली डायरेक्टली सभी को इसका फायदा होता है श्यामा आपने मतलब ये फेस्टिवल को कवर किया है तो अगर ये जो मूवीज है इसका सिलेक्शन की अगर मैं बात करूँ तो किस तरह से होती है देखिए सिलेक्शन के लिए सबसे पहले तो आ, काफी एक ब्रेक हो, काफी लंबा समय होता है कि उसके पहले ही देना होता है और प्रोविजंस होते हैं कि गाइडलाइंस होते हैं कि इन सब के बीच में आपकी जो मूवी है वो प्रॉपर उस, उस मूवी में शूट करना या स्क्रीन प्ले या जो भी कैरेक्टर्स वगैरह सारे उसके ऊपर में फॉल उस लाइन में आने चाहिए फिर वो सबमिशन होते हैं कई सारे मूवीज ऐसे होते हैं जो इन कॉम्पिटिशन के लिए भेजे जाते हैं लेकिन वो नहीं सिलेक्ट होते हैं उसे आउट ऑफ कॉम्पिटिशन में भी दिखाया जाता है अगर वो मूवी वर्थ इट है कई सारे ऐसे मूवीज होते हैं जो इन कॉम्पिटिशन में नहीं है लेकिन मार्शे मार्शेड फिल्म के तहत दिखाया जाता है तो ऐसी भी कई सारे मूवी है जैसा शैले जी भी बता रहे थे कि पायल कपाड़िया की जो मूवी थी वो थोड़ी बहुत स्टोरी सुना रहे थे ये मूवी हमने देखी ग्रैंड थिएटर लुमियर में तो इनकी थिएटर भी काफी बड़ी होती है और ये भी एक तरीके से एक बहुत बड़ा आकर्षण की चीज है कानफल महोत्सव में कि इस तरीके का इंफ्रास्ट्रक्चर भी किसी देश के पास हो तो ये बहुत बड़ी बात है तो ये मूवी के पास हम आते हैं तो मूवी अगर आप और तो मैं थिएटर में जाएंगे तो इस तरीके की मूवी नहीं लगती है ये मूवी एक एक तरीके से क्रिटिकली अक्लेम्ड मूवीज होती हैं जितनी भी मूवीज मैं बाईस मूवी की बात कर रही हूँ जो इन कंपटीशन में चूज की जाती हैं ये क्रिटिकली अक्लेम्ड होती हैं लेकिन कमर्शियली ये चलेंगी या नहीं चलेंगी इसकी इसकी गारंटी नहीं होती है तो ये भी मूवी जो है एक काफी स्लो पेस लेती है पैर कपाड़िया की जो ऑल वी इमेजिन लाइक की मैं बात कर रही हूँ स्लो पेस लेते हैं स्लो पे चलते हैं आपको जिस तरीके से उसमें गाने सॉन्ग डांस ये सब चाहिए उसमें नहीं है स्टोरी फ्लो होती है और स्टोरी आप समझ जाएंगे अपने आप से कि कैरेक्टर की, की जिंदगी कहाँ जा रही है तो ये सारी बातें जब फिल्म मेकर बनाता है एक न्यू फिल्म मेकर की बात कर लीजिए या इस्टेब्लिश फिल्म के मेकर की बात कर लीजिए तो वो अपने आप समझ जाता है कि ये मेरी मूवी सिलेक्ट होगी या नहीं होगी कई बार ऐसी मूवीज होते हैं जो सिर्फ उसी फिल्म फेस्टिवल्स के लिए ही बनाए जाते हैं जिनका कमर्शियली कोई कोई रोल नहीं होता है कोई लेना देना नहीं होता है वो सिर्फ फिल्म फेस्टिवल्स में ही घूमती हैं विजिट्स करती हैं और जितने भी क्रिटिकली अक्लेम या क्रिटिकली एक कहते हैं वो सारी चीजें लेती हैं और काफी डिफरेंट होता है इनकी मार्केट ये नॉर्मल मार्केट में इनकी मूवीज जाती ही नहीं है

હવે કાન ફિલ્મ ફેસ્ટિવલમાં શું છે કે ઘણા બધા વિભાગો હોય છે જેમ બતાવ્યું એમ કોમ્પિટિશન કોમ્પિટિશન સેક્શન સિવાય આઉટ ઓફ પર ઘણી બધી ફિલ્મો ત્યાં પ્રદર્શિત થતી હોય છે અને એક વિભાગ એવો છે જેને ડી કાન્સ કહે છે કાન તો એ માર્કડી કાન એ શું હોય છે માર્કેટ વિભાગ હોય છે માર્કેટ વિભાગ એટલે કે આમ જનરલી એમાં એવું કહેવાય કે કોઈ પણ નિર્માતા ઈચ્છે તો એની એક ચોક્કસ રકમની ફી હોય છે અને એ ફી ભરીને

तो भारत और दूसरे देशों के कोलाबोरेशन का फ्यूचर क्या है हाँ देखिए मैंने आपको पहले जो बताया था बी टू बी मीटिंग्स हो रही है हाँ। लगभग 200 से ज्यादा मीटिंग भारत पवेलियन में हुई हैं और कई बार आ, ऐसी भी मीटिंग्स हुई हैं जो ऑन द स्पॉट शेड्यूल हुई है तो आप समझ सकते हैं कि 200 से ज्यादा मीटिंग्स अगर भारत के साथ हुई है तो कई सारे मीटिंग्स इसमें जो प्रॉपर हम कह सकते प्रोडक्ट इसमें मटीरियलाइज होंगे वो कई सारे होंगे कई सारे को कोलैबोरेशन की बात हुई है और इंडिया ऑस्ट्रेलिया के साथ में हुई है कई सारे ट्रीटीज ट्रीटीज जो हम कोकोलेबोरेशन सेक्शन की बात कर रहे हैं सोलह फिलहाल हमारे पास में को कोकोलैबोरेशन ये बातें हो चुकी हैं कि ये फाइनल होने वाले हैं इसके अलावा भी ये नंबर बढ़ने वाला है इसके अलावा जब हम को कोकोलेबोरेशन की बात कर रहे हैं तो मैंने आपको जो शेमलेस मूवी की बात बताई जिसके डायरेक्टर कॉन्स्टेंटिन बोजनोव है जो जो बल्गेरियन है तो आने वाले समय में कई सारे ऐसे मूवीज बनेंगे जिसके डायरेक्टर प्रोड्यूसर दूसरे कंट्री के हो बाहर से हो या कई सारे देश साथ में आके बना रहे हैं और लेकिन वो सेटिंग होगी भारत में एक्टर्स होंगे भारत के या आसपास के होंगे या भारत उनके साथ में जाके बनाएगा तो को कोलेब्रेशन इस तरीके से होगी और जिसे इस भारत में सब्सिडीज और इंसेंटिव मिल ही रहे हैं तो ये ये काफी बढ़ रहा है कि दूसरे कंट्रीज से लोग आके फिल्म मेकर्स आके यहाँ पर शूटिंग करना चाह रहे हैं यहाँ के लोकल लोगों को एम्प्लॉय करना चाह रहे हैं क्योंकि इसमें ये बात ये भी बहुत बड़ी बात है कि भारत के जो फिल्म मेकर्स हैं वो चीजों को बहुत इकोनॉमिकली मैनेज uh, कर पा रहे हैं तो दो जो दूसरे कंट्री के फिल्म मेकर्स हैं वो इस बात को लेकर काफी हैरान रहते हैं और काफी ज्यादा आश्चर्यचकित और इंटरेस्टेड भी रहते हैं कि पैसा बचा लिया जाए और इस ये भी एक वजह है कि वो भारत फिल्म मेकर्स के पास में कूक uh, लैब करने आते हैं कि वो इकोनॉमिकली uh, सारा सेटल कर दें सेट कर दें ताकि वो वहां पर आके अपनी फिल्म बनाए फिल्म फैसिलिटेशन सेंटर्स भी बहुत सारे जगह पर हैं हर राज्य अपने आप को एक फिल्मिंग डेस्टिनेशन की तरह पे स्टैब्लिश कर रहा है कांत महोत्सव में भी हमने देखा कि कर्नाटका महाराष्ट्र गोवा और अन्य जम्मू कश्मीर जम्मू कश्मीर की आप बात करें तो हम समझ सकते हैं कि जम्मू कश्मीर कुछ साल पहले क्या वहां पर सम, क्या वहां पर एक, एक भिल्कुल, था। भिल्कुल। और आज वो अपने को एक फिल्मिंग डेस्टिनेशन की तरफ प्रमोट कर रहा है तो सारी बातें जो है सारे राज्य अपने आप को प्रमोट कर रहे हैं तो यहाँ पर आपके पास में दो डबल एक भारत अपने आप को प्रमोट कर ही रहा है देश प्रमोट कर रहा है और राज्य प्रमोट कर रहा है तो अगर आप अगर विदेश से आके यहाँ पर फिल्म बनाना चाह रहे हैं तो आपके पास तो दो फायदे हैं इसके अलावा अगर आप लोकल को प्रमोट लोकल्स को लेते हैं तो आपको और फायदा मिल रहा है तो ओवरऑल भारत काफी सहूलियत दे रहा है फिल्म मेकर्स को अक्रॉस द वर्ल्ड और ये को कोलाबोरेशन आने वाले समय में जो सोला मैं आपको नंबर्स बता रही हूँ जो जो बात हुई है सोलर ट्रीटीज की ये नंबर आने वाले समय में काफी बढ़ने वाला है जी बिल्कुल श्यामा मतलब तीस साल बाद भारत की फिल्म की एंट्री हुई पायल कपाड़िया के रूप में जिन्होंने बहुत प्रतिष्ठित ग्रैंड प्रिक्स पुरस्कार जिनको मिला तो जाहिर है आपने उनसे बात भी की हुई होगी जो बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला अंशुहासेन गुप्ता उनसे भी बात की होगी तो अभी के जो फिल्म मेकर से नए नए मतलब अगर हम स्टूडेंट कैटेगरी की बात करें या फिर कोई दूसरी कैटेगरी की बात करें जो अपनी फिल्म बनाना चाहते हैं शॉर्ट फिल्म बनाना चाहते हैं तो उन्होंने कुछ मैसेज दिया होगा देखिए उन्होंने तो यही मैसेज दिया है कि वो जब जाते हैं फेस्टिवल में तो वो खुद भी जाते हैं काफी कुछ सीखने के लिए और एक ये परफेक्ट जगह है जहां पर ये फिल्म मेकर्स जो हैं वो आपस में व्हाट्सएप पे जैसे ग्रुप बन जाती है तो वैसे ग्रुप बन गया है अब वो लाइफ लॉन्ग तक सीखते रहेंगे एक दूसरे से कि क्या क्या फिल्में चलती हैं क्या फिल्में बनानी चाहिए जब हम बात करते हैं नए फिल्म मेकर्स की तो मैंने आपको ये भी बताया कि कंटेंट वाइज जो अब नया हो रहा है तो काफी सारे इन्फ्लुएंसर्स ने भी रेड कार्पेट वॉक किया है वो अब न्यू स्टोरी टेलिंग कर रहे हैं वो लोग को भी इसीलिए बुलाया गया था कि वो बता सके कि अब जब फिल्म मेकिंग है या स्टोरी टेलिंग है किस तरीके से नया स्टोरी टेलिंग होता है तो हर जन जिसके पास में एक स्मार्टफोन है जिसके पास में इंटरनेट कनेक्शन है वो एक फिल्म मेकर है गांव-गांव में अगर आप देखें तो वो फिल्म मेकिंग या शॉर्ट फिल्म की बात कर लीजिए या वो अपनी कहानी से पोट्रे करता है हर अगर हम इसी की भी बात कर लें जो अंतरराष्ट्रीय फिल्म महोत्सव है भारत का तो उसमें भी अगर आप देखें तो क्रिएटिव माइंड्स ऑफ टूमो ये एक ऐसा कॉम्पिटिशन है जहां पर भारत के कई सारे राज्यों से दूर दूर के राज्यों से भी लोग आते हैं और ये यहाँ पर फर्स्ट टाइम फिल्म ही है टैलेंट अपना, अपना है, है वो सामने रखते हैं उन्हें पुरस्कार मिलता है और आगे आने वाले समय में उन्हें जो बेस्ट ऑफ प्रोडक्शन हाउसेस है वो लेते हैं हायर करते हैं तो ये सारा एक प्लेटफॉर्म सेट हो ही रहा है जिनके पास प्रतिभा है जिनके पास में एक जी बिल्कुल फिल्म सामने ला सकते हैं उन्हें और उभारने का

તિદાનંદ નાયક કરીને એફટીઆર નો સ્ટુડન્ટ છે એની પણ આ વખતે શોર્ટ ફિલ્મ ત્યાં વિનર થઈ છે એક એ વાત હતી અને બીજી વાત એ છે કે યુકેની એક ફિલ્મ સ્ટુડન્ટ છે જે માનસી મહેશ્વરી નામ છે એની પણ શોર્ટ ફિલ્મ એનિમેશન ફિલ્મ હતી અને એ પણ ત્યાં થર્ડ કે પ્રાઇઝ એને મળ્યું છે ત્રીજા નંબરે આવી છે એટલે એ વાત કરવી પણ જરૂરી હતી કારણ કે આ બંને સ્ટુડન્ટ ફિલ્મો હતી ને એ વિનર થઈ હતી તમે ગુજરાતી ગુજરાતી વાત તો આજ સુધી કોઈ પણ ફિલ્મ કહ્યું એમ વર્ષ જો હિન્દી ફિલ્મ સિલેક્ટ થતી હોય તો ગુજરાતી ફિલ્મ તો બહુ દૂરની વાત રહી જાય એટલે પણ ત્યાં મેં કહ્યું એમ ઘણા બધા સેક્શન હોય છે એટલે આપણે જેમ માર્કેટ સેક્શન ની વાત કરીએ તો બે ફિલ્મો એવી છે કે જે માર્કેટ સેક્શનમાં નજીકના સમયગાળામાં જેના પ્રતિનિધિત્વ કર્યું હોય એમાંની એક ફિલ્મ જે હેલ્લારો અભિષેક શાહના દિગ્દર્શનમાં બની હતી એને સરકાર તરફથી કાન ફિલ્મ ફેસ્ટિવલમાં માર્કેટ સેક્શનમાં મૂકવામાં આવી હતી અને બીજી ફિલ્મ જે ગાંધીની બકરી ઉત્પલ મોદીએ ડિરેક્ટ કરેલી હતી અને એ કોરોના કાળમાં કાન ફિલ્મ ફેસ્ટિવલમાં માર્કેટ સેક્શનમાં ગઈ હતી એટલે હમણાં જે નવી ફિલ્મોનો ગુજરાતીઓનો દોર ગુજરાતી નવી ફિલ્મોનો જે દોર શરૂ થયો છે એમાંથી આ બે ફિલ્મો ગઈ હોય ત્યાં આવી રીતે માર્કેટ સેક્શનમાં એવું મને યાદ આવે છે અને નવા ફિલ્મ મેકરને તો એટલું મારે કહેવું ખાસ કરીને ગુજરાતી ગુજરાત સરકારની એક સ્કીમ છે ફિલ્મની સબસિડીની એ સ્કીમમાં એવું છે કે જો કાન ફિલ્મ ફેસ્ટિવલમાં કોઈ ફિલ્મ એવોર્ડ જીતે તો એને પાંચ કરોડ રૂપિયાની સહાય આપવામાં આવે છે